हाय एवरीवन। तो आज मैं आप सबसे शेयर करने वाली हूँ सूजी और आलू का बहुत ही चटपटा नाश्ता, जो आप इस लॉकडाउन में भी बहुत ही आराम से बना सकते हैं। इसमें कोई भी ऐसा सामान मैंने नहीं यूज़ किया है जो आपके घर में अवेलेबल ना हो। सारे सामान मोस्टली सबके घर में अवेलेबल रहते हैं। तो चटपटा नाश्ता जब भी आपका खाने का दिल करे तो आप ये बना के खा सकते हैं बिना किसी झंझट के। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पे एक पैन लेना है। यहाँ पे आप कोई सा भी बर्तन ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आप भी पैन ही लें। और अब मैं इसमें डालूँगी एक छोटा चम्मच तेल। यहाँ पे मैंने सरसों का तेल डाला है। अब इसको गर्म होने दूँगी। तेल गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें डालूँगी 1/4 चम्मच जीरा, 1 चम्मच सौंफ। फ्लेम को हमें एकदम लो रखना है, इस बात का ध्यान रखिएगा, वरना अगर ये सब मसाले जल जाएंगे तो रेसिपी का टेस्ट बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। तो 10 से 15 सेकेंड सौटे करने के बाद मैंने इसमें डाल दिया है हरी मिर्च। 2 हरी मिर्च मैंने डाला है। आपको जितना आप तीखा खाते हो आप उतना डाल सकते हैं। उसके बाद फिर इसे सौटे करेंगे कुछ सेकेंड। ये सौटे हो चुका है। अब मैंने इसमें डाला है 1 चम्मच अदरक और लहसुन क्रस्ट किया हुआ। अगर आप चाहें तो कद्दूकस करके या बारीक कट करके या पेस्ट बना के भी डाल सकते हैं। और अब मैं इसमें डालूँगी प्याज। तो यहाँ पे मैंने एक छोटे प्याज का आधा प्याज ही लिया है। इसको भी हम डाल के अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। और अगर आप अदरक लहसुन प्याज नहीं खाते हैं तो ना डालें। तो इसको भी अब मैं कुछ सेकेंड सौटे करूँगी। तो ये सौटे हो चुका है। अब मैं इसमें डालूँगी 1 चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च। मैंने पहले ही आपसे कहा, आप जितना तीखा खाते हो उसके हिसाब से आप इसमें हरी मिर्च और लाल मिर्च ऐड कर सकते हैं। और अब मैं इसमें डालूँगी चाट मसाला। तो यहाँ पे मैंने 2 चम्मच चाट मसाला डाला है। और डालूँगी 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक। और लास्ट में इसमें डालूँगी मैं पाव भाजी मसाला। तो मैंने 1 चम्मच पाव भाजी मसाला डाला है। अगर आपके पास पाव भाजी मसाला नहीं है तो आप बिना पाव भाजी मसाले के भी बना सकते हैं। फ्लेम को हमें ऑल टाइम लो ही रखना है। उसके बाद इसको फटाफट मिक्स करके फिर हम इसमें डालेंगे पानी। फ़िलहाल मैं इसमें 2 कटोरी पानी डाल रही हूँ। अगर मुझे पानी कम लगेगा तो मैं बाद में और ऐड करूँगी। तो पानी डालने के बाद हम इसे मिक्स करेंगे। उसके बाद इसको हम उबलने के लिए छोड़ देंगे। तो ये देखिए अब बहुत ही अच्छे तरीके से ये पकने लगा है, मतलब उबलने लगा है, बिल्कुल परफेक्ट। जैसे ही उबलने लगेगा हम तुरंत इसमें सूजी डालना शुरू कर देंगे। और जब हम इसमें सूजी डालेंगे तो फ्लेम को हमें एकदम लो कर देना है। लो करने के बाद ही हम थोड़ा थोड़ा सूजी डालते हुए इसको मिक्स करते जाएंगे। यहाँ पे मैंने 1 कटोरी सूजी लिया है और पूरा मैं डाल दूँगी। इसको डालने के बाद हमें अच्छी तरीके से मिक्स करना है। अगर सूजी डालने के बाद ये बहुत गीला रह जाए तो आप इसमें थोड़ा सा सूजी डाल के इसको गाढ़ा कर सकते हैं। और अगर ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाए तो आप इसमें पानी डाल सकते हैं। तो देखिए ये गाढ़ा है बहुत ज़्यादा। अब इसको थोड़ा पकना भी है। तो यहाँ पे मैंने 1 कटोरी से थोड़ा सा कम पानी लिया है। और अब इसको डालते हुए मैं मिक्स कर लूँगी। तो पूरा पानी मैंने डाल दिया है और फिर अच्छे से इसे मिक्स कर लूँगी। और फिर इसे मैं ढक कर लो फ्लेम पे तकरीबन 5 मिनट पकाऊँगी। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट ये मिक्स हो चुका है ऑलमोस्ट। और अब मैं इसे ढक कर 5 मिनट लो फ्लेम पे पकाऊँगी। तो 5 मिनट हो चुका है। ये बिल्कुल परफेक्टली पक चुका है। और अब मैं आपको मिक्स करके दिखाती हूँ। ये देखिए ये इस तरीके से जब नीचे से पैन को छोड़ने लगेगा तो आप समझ जाइएगा कि ये पक चुका है। यहाँ पे मैंने नॉन स्टिक लिया है। अगर आप बिना नॉन स्टिक वाले पैन में भी पकाएंगे तो भी उसमें ये नीचे से छोड़ने लगता है, आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पे आप कोई सा भी बर्तन ले सकते हैं, चाहे वो नॉन स्टिक हो या ना हो, सबकी साइन सेम ही है कि ये नीचे से सूजी
बेस को छोड़ने लगेगा। तो अब इसको हमें ठंडा होने देना है। और अब मैंने यहाँ पे लिया है आलू, ये उबला हुआ आलू है, इसको मैंने छील लिया है और अब इसको मैं कद्दूकस कर लूँगी। आप चाहें तो हाथ से ही मैश कर सकते हैं, लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा कि इसमें कोई भी लम्स नहीं होने चाहिए। तो इसको देखिए मैंने कद्दूकस कर लिया है और अब मैं इसमें जो सूजी का डो मैंने तैयार किया था पका के, वो डाल दूँगी। सूजी के डो को बिल्कुल कंप्लीट ठंडा नहीं करना है, इतना ही ठंडा करना है कि हम उसको टच कर सकें। पूरी सूजी को डो को देखिए मैंने आलू में रख दिया है और अब इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। ये मिक्स करते हुए थोड़ा हाथ में चिपकेगा, तो आप हाथ में तेल लगाते हुए ही इसे मिक्स करें। और अगर आप चाहें, मतलब आपको लगे कि इसमें नमक कम हो सकता है, तो आप इस स्टेज में चेक कर सकते हैं और नमक ऐड कर सकते हैं। तो अभी देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब मैं इसको शेप दूंगी। तो आपको जो शेप पसंद हो आप वो शेप दे सकते हैं। इस रेसिपी को आप पहले भी बना के रख सकते हैं, जब आप खाना हो उससे बहुत पहले। और इस रेसिपी को आप 3 से 4 दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं किसी भी एयर टाइट कंटेनर में। इस तरह से शेप दे के आप रख दें और जब भी आपको खाना हो आप फ्रिज से निकालें और इसे फ्राई करें। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको स्क्वायर शेप दिया है। आप जितना शेप चाहें उतना शेप दे सकते हैं और जैसा चाहें वैसा बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने सारे पीसेस बना के तैयार कर लिए हैं, कुछ स्क्वायर शेप का, कुछ बर्फ़ी शेप का और कुछ गोल शेप का। और अब इसे मैं फ्राई करूँगी। फ्राई करने के लिए मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था। फ्लेम को आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। मैंने लो टू मीडियम रखा है और अब इसे गोल्डन होने तक हमें फ्राई कर लेना है। और आप जब इसको पलटिएगा तो आप यहाँ पे पलटने के लिए छोटा स्पून इस्तेमाल करें तो ज़्यादा बेस्ट है, क्योंकि उससे ईज़िली आप इसको पलट सकते हैं। आपको जैसा कंफर्टेबल हो आप वैसा कर सकते हैं। और अब मैं इसको बहुत ही अच्छे तरीके से फ्राई कर लूँगी। तो देखिए ये फ्राई हो चुका है। आपको दिखाने के लिए मैंने स्टार्टिंग में छोटा स्पून लिया था और अब मैंने यहाँ पे बड़ा स्पून की हेल्प से इसको पलटते हुए फ्राई कर लिया है और इसी तरीके से सारे पीसेस को मैं फ्राई कर लूँगी। मेरा ये चटपटा टेस्टी नाश्ता बनके तैयार है और अब मैं जा रही हूँ इसे खाने। आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी करिएगा। जल्दी मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ। बाय बाय।